everyone, and welcome to NewsClick. In the past few weeks, India has witnessed massive protests. From farmers to students, teachers, workers, youth, all have come out on the streets in thousands to make their demands heard. With rising unemployment, attack on reservation, education budget fund cuts, violence against women, people from all walks of life have come together and are agitating and protesting for what's right. We bring you a glimpse of some of these protests that have taken place in this segment of We Protest. Starting from January 30th, the national capital witnessed a 9-day sit-in agitation led by farmers, veterans and youths. Several sections of the civil society participated to register their protest against the growing politics of hate in the country. Modi 5 saal pehle vaada kiya tha, aaj time nahi hai jaane ka samay, wo pura nahi kiya, wo kisan ke sath gaddari kiya, der guna dam dene ka naam kya diya nahi, fauj ke sath gaddari kiya, one rank one pension dene ka vaada karke diya nahi, aur naujawan se gaddari kiya, uska 2 crore har saal mein naukri dene ka baat, tino hissa ke sath gaddari kiya. Is gaddari ke khilaf pura desh mein 70-75% जो लोग हैं, किसान, नौजवान, विद्यार्थी और एक सर्विसमैन, ये सब के अंदर गुस्सा है. इसी गुस्सा आज आखिर में आके आज सरकार पर हम चाहता है एक एजेंडा सेट करें. हम चाहता है मंदिर मस्जिद का सवाल पर नहीं होगा अगले चुनाव. अगले चुनाव हमारे जो 18 सूत्री मांग है, हम इस 18 सूत्री मांग को सारे पॉलिटिकल पार्टी स्वीकार करें, इसी के आधार पर अगले चुनाव लड़े और बीजेपी को हराए. On the 31st of January, over 5,000 students and teachers from various states brought the capital to a halt when they marched against the BJP government's uninterrupted and step-by-step attempt at squeezing the caste-based reservation out of university spaces. The main demands of the students and teachers included scrapping of the 13-point roster system, taking back the 10% reservation bill, and an end to the attacks on the rights of the OBC and SC/ST communities. अगर 200-point roster चला जाता है और department-wise roster बनता है, तो हमारा मानना है कि SC/ST और OBC की बड़ी संख्या के अंदर छटनी होगी, उनकी नौकरियां जाएंगी और हम समझते हैं कि एक समतामूलक समाज के पूरे निर्माण के दृष्टिकोण से ये बहुत बड़ा झटका होगा और समाज को पीछे धकेलना होगा. हम देख रहे हैं कि सरकार एक तरफ तो SC/ST और OBC के अधिकारों को मार रही है और उनके रोस्टर को खत्म करके नौकरियों से उनको पीछे धकेल रही है, और जो नई जनसंख्या आने वाली है, जो छात्र, जो शोधकर्ता है, रिसर्च स्कॉलर्स है, उनके लिए दरवाजे बंद कर रही है, और दूसरी तरफ समाज को पोलराइज करने के लिए और वोटों की गिनती को बढ़ाने के लिए उन्होंने एक नया शगुफा छोड़ा है जिसमें कहा है कि वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के लिए 10% रिजर्वेशन देंगे. Thousands of workers from the informal sector gathered at Jantar Mantar in Delhi on the February 1st, the day the interim union budget was announced. They protested against the BJP government's failure to provide housing, social security and minimum wages to 93% of India's workforce. मेरी मम्मी की उम्र काम करते करते पूरा 60 साल हो चुकी है और मैं भी 28 साल की हो चुकी हूँ, लेकिन अभी तक हमारे लिए कोई सुरक्षा नहीं है. हमें 4 छुट्टी लेने के लिए मालकिन की बहुत डांट सुननी पड़ती है. अभी कितनी सर्दी है, इस सर्दी में भी हमें कभी गर्म पानी नहीं मिलता है. झाड़ू पोछा करेंगे तो जूते उतारो, जुराब उतारो, हमारे गंदे जूते होते हैं, वो कहते हैं नहीं तुम अंदर लेके नहीं आओगी. अगर एक कप चाय देंगे उसके लिए भी झूठा बर्तन अलग से रखा जाएगा, जैसे हमें कोई छूत की बीमारी है. तो हम आपके घरों में काम करेंगे, हम आपको खाना भी बना के देंगे, बिस्तर भी लगाएंगे, झाड़ू पोछा भी करेंगे, लेकिन जब हमारे ही सुविधा की बात आती है तो सरकार कहती है कि घरेलू कामगार कामगार नहीं है. हमें वो घर चाहिए, हमें जो हमारी जगह है, जो हमने बनाई है, अब तो वो हमने बनाई, वो हमें चाहिए बस. दाढ़ी मजदूरी मेरी सोहती नहीं है, मैं चूँकि 60 साल की, मेरी पेंशन जरूर बंधनी चाहिए. बच्चे हैं मेरे छोटे छोटे, बड़े बड़े से एक खत्म हो गया, एक मेरे को रोटी नहीं देता, मैंने पेंशन जरूर बंधनी चाहिए. As part of the 9-day sit-in agitation, on February 2nd, around 6,000 citizens from all across India came together to demand justice for the victims of the PACL chit fund scam. Having invested lakhs and crores of rupees in the company, around 6 crore families have faced loss and betrayal.
the Modi government has failed to provide any kind of support to these families. However, they remain determined to fight for their rights. देश के पौने 6 करोड़ लोगों ने PSL कंपनी में पैसा जमा कराया छोटी-छोटी बचत योजनाओं के नाम पे, लेकिन पिछले 2013 से उनका 49,000 करोड़ रुपया पेंडिंग है जो नहीं दिया जा रहा है। कि मेरा 70 लाख रुपए इसमें लगा हुआ है, मेरा मेरी फैमिली का, और हमारे लिए परेशान करते हैं, कहते हैं आत्महत्या कर लो तुम्हारा पैसा खत्म हो जाएगा। 3 बच्चे हैं मेरे, बीवी है, उसको आके परेशान करते हैं और कहते हैं कैसे पैसा ला के दो, तुमने हमारा पैसा लिया है, अब हम अपने पैसा किससे ला के दें, कैसे लें, और हमको अपनी पीड़ा किसको बताएं। और क्या करके, मैं तो एक बार फांसी भी लगा ली थी क्योंकि लोग बस्ती के लोगों ने मुझे उतारा फांसी से, ऐसा मत करो, लेकिन मुझे जीना भी दुर्लभ हो रहा है। इतना मैं परेशान हूँ, एक एक दाने के लिए परेशान हो गया हूँ, खाने पीने के लिए मेरे पैसे नहीं मिल पा रहे, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, मर जाऊँ या मिट्टी के तेल छिड़के मैं आग लगा लूँ, क्या करूँ मैं। मुक्ति मार्च ऑन फेब्रुअरी 7, थाउजेंड्स ऑफ यूथ फ्रॉम वेरियस स्टेट्स अक्रॉस इंडिया बिलोंगिंग टू डिफरेंट यूथ ऑर्गेनाइजेशंस, स्टूडेंट यूनियंस एंड अदर मूवमेंट्स केम टुगेदर टू क्रिएट अ नेशनल प्लेटफॉर्म अगेंस्ट द मोदी लेड बीजेपी गवर्नमेंट। द ऑर्गेनाइजेशन कॉन्स्टिट्यूटिंग द प्लेटफॉर्म इंक्लूडेड ऑल इंडिया स्टूडेंट्स एसोसिएशन, छात्र युवा संघर्ष समिति, यूथ फॉर स्वराज, स्टूडेंट्स फॉर सोसाइटी, युवा JDS, Samajwadi Chhatra Sabha, among others. Members of these organizations participated in the Young India Adhikar March, which started at the Red Fort and concluded at the Parliament Street. पिछले 5 सालों में मोदी जी ने जो छात्रों के साथ और नौजवानों के साथ जो धोखा दिया है, जो जुमला दिया है, उसका हिसाब लेने के लिए हम लोग यहाँ दिल्ली में आए हैं। ये जो तानाशाही चल रहा है बीजेपी की सरकार का, ये फैसिस्ट सरकार का जो तानाशाही चल रहा है, ये जो अपना मुद्दा जो सिर्फ मंदिर और मस्जिद में ही लिमिटेड कर रहा है, नौकरी, शिक्षा, एजुकेशन, हेल्थ केयर, इसमें कोई भी ध्यान नहीं है इसका, इसके अगेंस्ट में आज का जो युवा है, जो छात्रों छात्री है, वो आए हैं इस रैली में। हमारी मांगे बेसिक रूप से ये हैं कि 13 पॉइंट रोस्टर सिस्टम, इसको ख़त्म करके 200 पॉइंट रोस्टर सिस्टम लाया जाए, कम से कम GDP का 10% जो है एजुकेशन पे खर्च किया जाए, अभी भी तमाम सरकारी नौकरियों में लगभग 24 लाख से ज़्यादा पोस्ट खाली हैं, उसको भरा जाए। और शायद डेवलपमेंट के नाम पर इन लोगों ने हमसे जो वोट मांगे वो अब कहीं दिख नहीं रही है, जॉब्स यहाँ पे है नहीं, ये लोग अलग अलग जुमलेबाजी आज भी इनकी चल रही है। January 31st, over 100 women students from the Applied Arts Department of Jamia Millia Islamia have been protesting in a peaceful manner against their head of department, Hafiz Ahmed, alleging sexual harassment. On the 7th of February, the protest turned violent when a few female students alleged that they were beaten up, sexually harassed and molested by some boys from the same department who were not supporting their protest. As for the students, in the past two, students have written to the Dean of Students Welfare and officials concerned, but till date, the university administration has not taken any action against the HOD. I'm a faculty of fine arts, applied art, second year student. When I was in first year, सर ने मुझे टारगेटेड किया, मुझे ऐसा फील होता था, इवन मेरे क्लासमेट्स को भी ये फील होता था कि सर ज़्यादातर मुझे टारगेट करते हैं, जो कि उन्होंने मेरे को पर्सनल कमेंट्स किए हैं, जस्ट लाइक कि आप रात में 3 बजे तक जाके क्या करती हैं, अगर आपके नेक में पेन है तो मैं आपको योगा बताऊँगा, एंड आप 1 से प्यार करती हैं कि नहीं 4 से प्यार करती हैं, तो ये जो क्वेश्चंस होते थे पूरी क्लास के सामने, जो कि मुझे अनकंफर्टेबल करते थे, आप कौन सा घी खाती हैं, आप देसी घी ना खाया करिए, आप ऑलिव ऑयल खाइए, और अभी भी वो इंसान इस यूनिवर्सिटी के अंदर है। हमने इतने बार कंप्लेन करी है रजिस्ट्रार के पास, हम अपने पर्सनल इश्यूज लेकर गए, तो जब हमने वहाँ पर कंप्लेन करी तो उन्होंने कहा कि पास्ट की बातें भूल जाइए, हम कैसे भूल जाएं जो हमारे साथ हुआ है, इवन अगर वो इंसान इस यूनिवर्सिटी में रहेगा और डिपार्टमेंट में रहेगा, इस बात की गारंटी है क्या कि वो दोबारा ये सब नहीं करेंगे, तो इस टाइम हम उनका सिर्फ टर्मिनेशन चाहते हैं। द इनडेफिनिट स्ट्राइक बाय थाउजेंड्स ऑफ मिड डे मील कुक्स, लोकली नोन एज रसोइयास इन बिहार, completed 1 month on January 7th. To further intensify their struggle, the Rasoiyas have now threatened to gherao the Bihar Assembly next week during the budget session if the state government does not invite them for talks. And in Delhi, hundreds of midday meal workers gathered at Jantar Mantar to raise their voices against the anti-people policy of the Modi government and demand better wages,
working conditions and job security. Aaj hum apni tankha badhwane aaye, hum kaam karte hain mehnat. Hum 8 baje ke jaate hain, hum jaake bartan saaf karte hain, pani bharte hain, pani walte hain, doodh banate hain, hum bachchen ko baantte hain, hum gilas saaf karte hain, phir hum raashan baantte hain, phir plate saaf karte hain. Hame kya milta hai? Hum kuch nahi milta. Hamare 4000 bacche hain, pati hai nahi. चार बच्चों का पालना कैसे होता है 2500 में? मोदी को तो क्या पता, उसके तो खुद ही के बच्चे नहीं है, तो उसे क्या पता 2500 में कैसे परिवार चलेगा? वो तो ये सोचता है कि मैं बाबा जी हूँ, तो सारी जनता पर बाबा जी है. कभी हमें टाइम पे तनख्वाह नहीं मिलती, हमें कई कई महीने बाद मिलती है, कई कई महीने चढ़ जाते हैं, कई कई महीने जब 2 महीने की दे दी, 3 महीने की दे दी, 4 महीने की दे दी. मोदी जी से यही है कि हमारी पेमेंट बढ़ाओ. जैसे आप कुर्सी बैठे हो तो ये थोड़ी ना, अब आप कुर्सी बैठा दिया तो हटा भी सकते हैं, हम हटा भी सकते हैं. और हमें एक सरकारी घोषित तो करो, कुछ तो सुनो हमारी मांगे. तो ये थोड़ी नहीं है कि आप हमें 14-15 साल हो गए इसमें लगे, किसी को भी पक्का नहीं है. सारे कच्चे हैं, सारे कच्चे हैं, सारे कर्मचारी कच्चे हैं. पक्के करो, उस मजदूरी बढ़ाओ. 18000 से तो कम लेंगे नहीं हम. कम से कम अपनी मांगे तो अपने मुँह से जो शब्द निकाले उन्हें तो पूरा करो. जब जी हम तेन जो कही कही ये करूंगा वो करूंगा, मैं खाते में पैसे भेजूंगा को उसको करूंगा, कुछ नहीं करा, हमार दिया था लूट लिया. Nothing drives us more than standing in solidarity with the people's movements. Our teams are on the ground covering these movements extensively and hoping to bring out a change. So that's all for this week. To follow detailed reports on these protests and movements, please log on to our website www.newsclick.in and visit our Facebook page. Thank you.